और ये देखिए मेरे भाई की पहली स्ट्रेट ड्राइव, और उसके बाद बॉल ही घूम गई। आपका भाई बॉल का इंतज़ार करता रहा। उसके बाद एक बॉलर आया जो कि वाइट में वाइट ही कर रहा था, और उसने मेरी टांगे पकड़ चाहता था मैं लंगड़ा हो जाऊँ। फिर आपके भाई ने दे मारा बिग और बिग 6, ये देखें गुड शॉट। और साथ ही आगे मेरी बॉलिंग, मैंने काफ़ी देर बाद बॉल की तो पहले ही वाइट हो गई और मैंने ओवर कराया, मुझे 6 स्कोर लगी। फिर हमारे शहज़ भाई आए, इन्होंने पहली बॉल पर ही शॉट खाई। अब देखें आपका भाई फील्डिंग करते हुए भी आपके लिए वीडियो बना रहा है कि आपको कंटेंट दे दूँ, व्लॉग ना मिस हो जाए किसी तरह। और ये देखें हमारे कैप्टन ने बाद में छक्के खा लिए जिसको वो सुद्धा मुँह के खड़े हुए थे। और नौमी भाई जो हैं हमें एशिज़ के मैच दिखा रहे थे, ये क्योंकि बहुत सैवी हैं, क्रिकेट सैवी हैं। इन्होंने इंशाल्लाह करीब पीसीबी का चेयरमैन लग जाए, क्योंकि इनका तजर्बा जो है ना वो 45 साल है, लेकिन इनकी उम्र जो है वो 42 साल। और यहाँ पर जो है हमारे शहज़ भाई आगे थे कि आए नौमी भाई के साथ सिंगल विकेट लगाते हैं, तो नौमी भाई कहते हैं कोई बात नहीं, ठीक है 3-3 शॉर्मा की बारी हो जाए। लेकिन शहज़ भाई कहते हैं नहीं, शर्त नहीं, एज ए गिफ्ट 3 शॉर्मे खाऊंगा अगर मैं आपको हारूंगा। तो ये देखें ये दोनों यहाँ पे अपने रूल्स